नमस्कार, इजी आयुर्वेद में आपका स्वागत है। आज का सवाल है, जठरशोथ, एसिडिटी और संबंधी शिकायतों में हम आम तौर पर धन्वंतरम गुलिका का उपयोग करते हैं, लेकिन मेरे डॉक्टर ने मेरे अस्थमा की समस्या के लिए यह दवा दी है। क्या आप कृपया बता सकते हैं कि यह दवा अस्थमा में कैसे उपयोगी है? इस प्रश्न पर डॉक्टर सुदर्शन कहते हैं, धन्वंतरम गुलिका टैबलेट के रूप में एक पारंपरिक आयुर्वेदिक दवा है जिसका उपयोग आमतौर पर गैस्ट्राइटिस, सूजन आदि के इलाज के लिए काउंटर दवा के रूप में किया जाता है। लेकिन इसके अलावा इस अद्भुत दवा के कई अन्य स्वास्थ्य लाभ भी है। इस औषधि के प्रमुख घटक है इलायची, अदरक, जायफल, जीरा, कपूर आदि। धन्वंतरम गुलिका मुख्य रूप से श्वसन संस्थान की शिकायतों, हिचकी, बढ़े हुए बलगम, गैस की परेशानी और सीने में दर्द के इलाज में संकेत किया गया है। इसे कटहल के पेड़ की छाल, एंड्रोग्राफिस पैनिकुलेटा और जीरा के काढ़े के साथ दिया जाता है। जैसे कि प्रश्न में उल्लेख किया गया है, धन्वंतरम गुलिका का उपयोग आमतौर पर गैस्ट्राइटिस के उपचार में किया जाता है, लेकिन सवाल यह है कि अस्थमा के इलाज में इस दवा का इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। केरल का प्रसिद्ध आयुर्वेद ग्रंथ सहस्त्रयोगम के अनुसार धन्वंतरम गुलिका के संकेत पायायेत श्वासनाशाय, कासानां च निवृत्तये, यक्ष्मणश शांतये हिक्का, चर्द्याश्च विनिवृत्तयेत। अर्थात धन्वंतरम गुलिका का सेवन श्वास यानी सांस लेने में कठिनाई, खास यानी खांसी, यक्ष्म यानी पुरानी श्वसन संबंधी विकार, हिक्का यानी हिचकी, चर्दी यानी उल्टी आदि रोगों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह एक शास्त्रीय और प्रामाणिक संदर्भ है जो धन्वंतरम गुलिका के महत्व को दर्शाता है। अस्थमा जैसे विकारों में इस गोली को कनकासव, अगत्य रसायन आदि दवाओं के साथ प्रयोग किया जाता है। अल्बिनो चूहों में बाल अरिष्ट और धन्वंतर गुटिका की एंटी इंफ्लेमेटरी पोटेंशियल पर एक शोध अध्ययन किया गया है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आयुर्वेद के और रहस्यों को जानने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए। आयुर्वेद के बारे में अधिक जानकारी पाने की इच्छा है तो अंग्रेजी में हमारे साप्ताहिक ऑनलाइन कक्षाओं में शामिल होने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर भेंट कर सकते हैं। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। नमस्कार।